हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग। अभी बहुत ही ज़्यादा ठंडी पड़ने लगी है, तो आज हम ठंडी स्पेशल रेसिपी कच्ची हल्दी के लड्डू लेके आई हूँ। तो दोस्तों हम शुरू करते हैं हमारी कच्ची हल्दी की रेसिपी। तो हमने कच्ची हल्दी को छील के अच्छे से घिस के रख लिया है साइड में। अब हम कढ़ाई में घी डालेंगे और उसमें हम डालेंगे 1 कटोरी गेहूं का आटा। उसको हम अच्छी तरह से भून लेंगे सोन होने तक। उसके बाद साइड में निकाल लेंगे एक प्लेट में। अब हम फिर से घी डालेंगे और बादाम 1 कटोरी हमने पिसी हुई डाल दी है, उसको भी भून के निकाल लेंगे हम। और अब हम इसको साइड में रखेंगे। फिर हम डालेंगे खरबूज का बीज, उसको भी भून लेंगे। चटकने तक भूनना है इसको अच्छे से, फिर अच्छा टेस्ट आता है लड्डू में। अब हम इसको भी साइड में निकाल के फिर कढ़ाई में घी डालेंगे और हमारी घिसी हुई हल्दी को हम मिक्सर के जार में पीस लिए थे। तो अब हमारी पिसी हुई पेस्ट जो है हल्दी की, उसको हम घी में भून लेंगे अच्छी तरह से। घी थोड़ा ज़्यादा डालेंगे और अच्छी तरह से देर तक भून के अच्छे से, जब तक गाढ़ा ना हो जाए एकदम, तब तक हम भूनते रहेंगे हल्दी को। तो दोस्तों हमारी आज की ये रेसिपी विंटर स्पेशल है, जो सर्दी जुकाम खांसी से बचने के लिए है और बहुत ही अच्छा होता है, फ़ायदेमंद। तो चलिए अब हम कढ़ाई में घी डालेंगे और उसमें डालेंगे क्वांटिटी के हिसाब से गुड़। गुड़ को धीमे आंच पे हम पका लेंगे। तो देखिए हमारा गुड़ पक रहा है धीमी आंच पे। अब हम इसको अच्छे से, हमारा ये गुड़ पक गया है। अब हम इसमें हमारा मिश्रण तैयार किया हुआ डालेंगे, गेहूं का आटा और बादाम का पाउडर, जो हमने 1-1 कटोरी भून के रखी थी। तो अब हमने उसको डाल दिया है। उन दोनों को मिक्स कर लेंगे। अब इसके बाद हम डालेंगे हमारी भुनी हुई हल्दी का पेस्ट। हल्दी को भी डाल के सब एक साथ मिक्स कर लेंगे। अब उसके बाद हम डालेंगे नारियल का पाउडर, बुरादा। तो दोस्तों हमारे ये कच्ची हल्दी के बेनिफिट बहुत सारे हैं, बहुत सारे इसके फ़ायदे हैं सर्दी जुकाम इम्यूनिटी के लिए और बाकी बहुत सारी चीज़ों के लिए हैं। इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। और फिर हम चलते हैं हमारे मसाले की तरफ। ये हमारा है काली मिर्च पाउडर, 2 चम्मच हमने ले लिया। और हमने ले लिया है 1 चम्मच जायफल पाउडर। दोनों को हम डाल देंगे हमारे मिश्रण में। तो अब हम सब एक साथ अच्छे से मिक्स करके थोड़ी देर आंच पे, धीमी आंच पे पका लेंगे। और फिर हम डालेंगे खरबूज का बीज भुना हुआ। अब सबको एक साथ पका के उसके बाद हम गैस बंद कर देंगे। फिर इसको थोड़ा ठंडा होने के लिए हम छोड़ देंगे। तो दोस्तों हमारी आज की रेसिपी आप सभी को कैसी लगी, विंटर स्पेशल हल्दी के लड्डू। तो आप लोग लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें और फॉलो भी करें फेसबुक इंस्टाग्राम पे। दोस्तों ये हमारी कच्ची हल्दी के मिश्रण तैयार हो चुके हैं अच्छे से। ये देखिए तैयार हो गया है। तो अब हम इसको प्लेट में एक निकाल लेंगे। तो हमने एक प्लेट में एक साइड में घी लगा लिया है, हम उसमें मिश्रण सारा निकाल लेंगे। और आप चाहें तो बर्फ़ी बना सकते हैं और चाहें तो लड्डू बना सकते हैं। हमने इसका लड्डू बनाया, छोटे छोटे लड्डू हमने बना लिया है दोस्तों। और हमने ये लड्डू बनाने के टाइम में हमने बर्तन का ज़्यादा इस्तेमाल नहीं किया है। हमने लिया सिर्फ एक थाली और एक कढ़ाई, दोनों में ही हमने सब कुछ कर लिया बारी बारी से। तो ज़्यादा बर्तन का भी झंझट नहीं है इसमें, बहुत ही आसान तरीके से बन गया कच्ची हल्दी का लड्डू।